भाई जी क्या लिखा है देखो हाथ में, क्या जाम है कि क्या है भाई, देखो छोटी छोटी लग रहा है, मतलब तो जाम जैसे। मूड खा मूड नहीं है खाने का भाई जाम। डर डर के ले रहा है देखो, वो एक डर रहा है, कितना डर रहा है देखो एक वो एक दूध ही मिला। डर लग रहा है उसको, क्या हाथ में पेल ले करके वो नीचे पड़ा, उसको ले लिया। ग्लव्स की वजह से नहीं दे रहे थे, ग्लव्स की वजह से ये मुझे लोग भी तो दो स्क्रैच देखो मारते बच्चों थे को ना मिले हाथ नहीं पे। हाथ छुड़ा ले, हम्म। देने के नाम ही नहीं लिया।